हार्ट अटैक ग्रिल दुनिया का ऐसा रेस्टोरेंट है जहां खाना खाना मतलब अपनी जिंदगी का सौदा करना। ये अमेरिका का ऐसा रेस्टोरेंट है जो पूरा हॉस्पिटल की थीम पर बना है। यहाँ रेस्टोरेंट का मालिक डॉक्टर बनकर घूमता है और जो वेटर है वो नर्स की ड्रेस में रहती है। यहाँ तक कि जो ग्राहक आते हैं उनको भी पेशेंट गाउन पहनाया जाता है और जो पीने की चीजें होती हैं उनको ब्लड बैग में भरकर दिया जाता है। अगर किसी का वजन 160 किलो से ज्यादा है तो उसको फ्री में खाना दिया जाएगा। लेकिन एक समस्या भी है, अगर आपने अपनी प्लेट का खाना खत्म नहीं किया तो जो नर्स है तुमको पूरे रेस्टोरेंट के सामने खड़ा करके जोरदार स्पंक करेंगी। और खाना तो यहाँ का इतना अनहेल्दी है कि कई लोगों को तो खाना खाते समय ही हार्ट अटैक आ गया।